الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللآخرة خير لك من الأولى وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم حدیث شریف کی جتنی کتابیں ہیں قریب قریب تمام کتابوں کے اندر جیسے نماز کا ایک چیپٹر ہوتا ہے زکوٰۃ حج روزہ ان سب کا ایک ایک چیپٹر ہوتا ہے اسی طرح سے تقریباً تمام کتابوں میں ایک چیپٹر ہوتا ہے کتاب الزہد والرقاق اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس چیپٹر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کو ان روایتوں کو جمع کیا جاتا ہے جن روایتوں سے اور احادیث سے ایمان والوں کا دل نرم ہوتا ہے آخرت کی طرف توجہ زیادہ ہوتی ہے بڑھتی ہے اور دنیا میں جو لوگ بہت زیادہ مشغول ہو جاتے ہیں تھوڑا دنیا سے اس کے اندر بے رغبتی پیدا ہوتی ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی کتاب میں اس عنوان کو اور اس چیپٹر کو لایا اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی میں ابھی دو تین روز پہلے مسلم شریف کے اندر جب میں نے اس چیپٹر کو شروع کیا کتاب الزہد کو تو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلی حدیث اور سب سے پہلی روایت اپنی کتاب کے اس موضوع اور اس عنوان میں جو لایا ہے وہ وہی روایت ہے جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی الدنیا سجن المؤمن وجنۃ الکافر جیسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نعمتان مبغون فیہما کثیر من الناس الصحۃ والفراغ یعنی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو پہلی روایت لائی حدیث لائی وہ تندرستی اور صحت کے بارے میں اسی طرح سے اپنے وقت کی ٹائم کی اور سمے کی قدر کرنے کے بارے میں اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو ایک نمبر پہ لایا الدنیا سجن المؤمن وجنۃ الکافر اس کا مطلب ہے کہ دنیا مومن کے لیے ایمان والوں کے لیے قید خانہ ہے یعنی جیل ہے اور یہی دنیا غیر مومن کے لیے غیر مسلم کے لیے وہ جنت ہے
قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے جگہ جگہ پر اس دنیا کی حقیقت کو بیان کیا ہے، اور احادیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بہت ساری روایات میں یہ دنیا اللہ کے یہاں کیا حیثیت رکھتی ہے، کیا مقام اور مرتبہ ہے اس دنیا کا، اس کو بیان کیا ہے۔ چنانچہ اسی حدیث کے بعد امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے دوسرے نمبر پر جو اس چیپٹر میں روایت اور حدیث کو لایا وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اوپر کی طرف سے مدینے میں داخل ہو رہے تھے، اور آپ کے دونوں سائڈ میں، دونوں طرف میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ساتھ چل رہے تھے۔ چلتے چلتے ایک بکری کا بچہ ملا، اور وہ بکری کا بچہ کیسا تھا؟ اسق، حمزہ سین کا، یعنی جس کا کان بالکل کٹا ہوا تھا، چھوٹا سا کان تھا، پورا کٹ گیا تھا، چھوٹا سا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کے اس بچے کے کان کو پکڑا اور صحابہ سے پوچھا کہ ایک درہم میں چاندی کا جو سکہ چلتا تھا اس کو درہم بولا جاتا، کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک درہم تقریبا 3 گرام اور 61 یعنی 61 ملی گرام کا ہوتا ہے، 3.61 گرام کا ایک درہم ہوتا ہے۔ تو کان کو پکڑ کے صحابہ سے پوچھا کہ اس بکری کے بچے کو کون ایک درہم میں لے گا؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اچھا وہ بکری کا بچہ مردہ تھا، مرا ہوا تھا، زندہ نہیں تھا۔ تو صحابہ کرام نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پہلی بات تو ہے کہ یہ بکری کا بچہ مرا ہوا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کا کان بھی نہیں ہے، چھوٹا سا کان ہے، تو کون اس کو لے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا چلو، ایک درہم دینے کی ضرورت نہیں، ویسے فری میں، مفت میں کون اس بکری کے بچے کو لے گا؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ ہم مفت لینے کے لیے بھی تیار نہیں، اس لیے کہ ہم بکری کے اس بچے کا کیا کریں گے، تو مردہ ہے، اس کے اندر عیب ہے، کمی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر کہا کہ اے میرے صحابہ، تمہاری نگاہ میں بکری کے اس بچے کی جس طرح سے کوئی قیمت اور ویلو نہیں ہے، بالکل معمولی سا ویلو ہے، جتنا ویلو بکری کے اس بچے کی تمہارے نگاہ میں ہے اس سے بھی کم ویلو اللہ کے نزدیک پوری دنیا کی ہے، یعنی دنیا اللہ کی نگاہ میں کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، جیل ہے۔ کیسے قید خانہ ہے؟ الحمدللہ ہم لوگ چلتے ہیں، پھرتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، عیش مول مستی کر رہے ہیں، یہ قید خانہ کیسے ہوا؟ تو محدثین نے اس کا دو مطلب لکھا۔ ایک مطلب یہ لکھا کہ یہ دنیا قید خانہ ہے آخرت کے مقابلے میں، یعنی ایک ایمان والے کو آخرت میں اتنی نعمت ملے گی، اتنا مال، دولت، روپیہ، پیسہ، گھر، باڑی، جو چاہے گا سب کچھ وہاں ملے گا، آخرت کے مقابلے میں دنیا کی نعمت، دنیا کا مال، دولت، یہاں کا گھر، باڑی، گاڑی، پراپرٹی، یہ بالکل کچھ نہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور جو غیر مسلم ہیں، کافر ہیں، ان کے لیے آخرت میں جتنا ان کو کشٹ ہوگا، تکلیف ہوگی، جہنم میں ڈالا جائے گا، آگ میں جلایا جائے گا،
जितनी उनको तकलीफ और उनको कष्ट होगा, वहां की तकलीफ और कष्ट के मुकाबले में दुनिया में चाहे वो कितना आराम में रह ले या दुनिया में बहुत कष्ट में रह ले, कुफार के लिए गैर मुस्लिम के लिए ये दुनिया जन्नत है। इसलिए कि यहाँ उसको कुछ नहीं तो कम से कम खाना मिल रहा है, पहनने के लिए कपड़ा मिल रहा है। आखिरत में जाने के बाद न खाना मिलेगा, न पहनने के लिए कपड़ा मिलेगा, न रहने के लिए घर मिलेगा, बल्कि उसको तो जहन्नम में डाल दिया जाएगा। तो जहन्नम के कष्ट के मुकाबले में, वहां की तकलीफ के मुकाबले में दुनिया कुफार के लिए गैर मुस्लिम के लिए जन्नत। चुनांचे एक गरीब यहूदी था, बिल्कुल गरीब यहूदी मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले, उन्होंने ये मर्तबा हजरत हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाती नवासा माँ फातिमा रदी अल्लाह तआला अन्हा की का लड़का, उनसे पूछा कि हसन तुम्हारे नाना ने ये कहा है कि दुनिया तुम लोगों के लिए कष्ट की जगह है ईमान वालों के लिए, और जिसके पास ईमान नहीं है उसके लिए आराम की जगह है, ये स्वर्ग है, ये जन्नत है। हालांकि मैं देखता हूँ कि तुम घोड़े पर चलते हो, अच्छा खाना खाते हो, अच्छा ड्रेस पहनते हो, और मैं मोमिन नहीं हूँ, मैं यहूदी हूँ, लेकिन मेरे पास रहने के लिए बढ़िया घर नहीं है, सवारी के लिए जानवर यानी घोड़ा नहीं है, पेट भर के खाना नहीं मिलता है, तो मुझको यहाँ कष्ट हो रहा है और तुमको तो बहुत आराम है। फिर तुम्हारे नाना ने ये कैसे कहा कि दुनिया मोमिन के लिए कष्ट और तकलीफ की जगह है और वो गैर मोमिन है उसके लिए आराम की और राहत की जगह है, मैं तो नहीं देख रहा हूँ। तो यही जवाब हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दिया था कि मेरे भाई इस दुनिया में चाहे तुमको परेशानी हो रही है, लेकिन मरने के बाद जो तुमको परेशानी होगी जहन्नम में डाला जाएगा, वहां की परेशानी के मुकाबले में तुम्हारे इस दुनिया की परेशानी का कोई वैल्यू नहीं है, यहां तुमको कोई परेशानी नहीं, इसलिए दुनिया में तुम कोया के जन्नत का मजा ले रहे हो। और हम इस दुनिया में चाहे बहुत बड़ा बंगला बना लें, 5-star होटल में रात दिन रहें, खिदमत करने वाले गाड़ी घोड़ा सब कुछ मेरे पास हो जाए, लेकिन यहाँ जितना भी होगा मरने के बाद जन्नत में हमको जो मिलेगा, जन्नत की नेमत के मुकाबले में वहाँ जो कुछ मिलेगा उन तमाम चीज़ों के मुकाबले में दुनिया का की राहत, दुनिया का टाका पैसा माल दौलत बीवी बच्चा इसकी कोई हैसियत नहीं। जन्नत में ख्याल करने की जरूरत, मैं ये खाऊंगा दौलत हासिल हो जाएगा, जन्नत में ईमान वाला जो चाहेगा उसको वो मिलेगा। तो इसलिए मैंने कहा कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, इसका मतलब यही है कि जन्नत के मुकाबले में दुनिया में जितना भी मिल जाए उसकी कोई हैसियत और उसका कोई वैल्यू नहीं है। चुनांचे एक बहुत बड़े बुजुर्ग थे दाऊद ताई रहमतुल्लाह, बहुत बड़े बुजुर्ग, जब उनका इंतकाल हो गया तो गैब से एक आवाज आई, कोई कहने वाला ये कह रहा था, किसी फरिश्ते ने कहा होगा, उन्होंने कहा उतलिका दाऊद मिनस सिजन, उतलिका दाऊद मिनस सिजन, दाऊद अब तक कैद खाने में था, दाऊद अब तक जेल में था, जब ये मर गया तो यूं समझो कि इसको कैद खाने से निकाल दिया गया, इसको जेल से निकाल दिया गया, अब ये आजाद हो गया, अल्लाह के यहाँ जाएगा और जो चाहेगा अल्लाह के यहाँ उसको वो मिलेगा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में किताबों में आता है कि वो एक मर्तबा हदीस शरीफ का दर्स दे रहे थे, हदीस शरीफ पढ़ा रहे थे, किसी ने आके खबर दिया कि एक बड़े मुहद्दिस इमाम दारमी रहमतुल्लाह अलैह उनका इंतकाल हो गया, बड़े मुहद्दिस थे, उनका इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से चले गए। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि अपने आप को कहा कि ऐ बुखारी, जब तक तुम इस दुनिया में जिंदा रहोगे,
जब तक तुम इस दुनिया में जिंदा रहोगे, कोई ना कोई दर्द, कोई ना कोई तकलीफ, कोई ना कोई कष्ट तुमको मिलता ही रहेगा। तेरा इस दुनिया में जिंदा रहना और इस दुनिया में बाकी रहना, यही बहुत बड़े दर्द का और कष्ट का और तकलीफ का जरिया है। यानी ये दुनिया है, दुनिया में तकलीफ होगी, दुनिया में परेशानी आएगी, दुनिया में मुसीबत का सामना करना पड़ेगा, और कभी कम कभी ज्यादा। आज से 10-20 साल पहले मैं समझता हूं कि मुसलमानों पर एक मुसलमान होने की हैसियत से, मुस्लिम उम्मा और मुस्लिम कौम होने की हैसियत से इस मुल्क में इतनी तकलीफ नहीं थी। ये इधर चंद सालों से कभी कुछ दर्द रहता है, कभी कुछ सोज रहता है, कभी कुछ दर्द रहता है, कभी कुछ सोज रहता है, हमारे दिल पे सदमा एक न एक हर रोज रहता है। कभी एनआरसी का मसला आ गया, कभी डी वोटर का मसला आ गया, कभी उच्चित का मसला आ गया, कभी ये क्या बोलता आपको त्रिपुरा का मसला आ गया, तो कभी बाय इलेक्शन का ना जाने कौन कौन सा मसला सामने आकर खड़ा होता है, और मुसलमान गोया के रोजाना एक नई बुरी खबर सुनने के लिए तैयार। जब सुबह होती है तो डर लगता है, पता नहीं कि आज कहां से कौन सी बुरी खबर आ जाएगी, कहां से किसी मुसलमान के मॉब लिंचिंग की खबर आ जाएगी, किसी मस्जिद के खिलाफ मुकदमे की खबर आ जाएगी, किसी आलिम के गिरफ्तार होने की खबर आ जाएगी। मेरे भाइयों, ये खबर आएगी, आती रहेगी, जब तक जिंदा है मुसीबत तकलीफ को बर्दाश्त करना ही पड़ेगा। अब दुनिया सिजनुल मोमिन, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, और कैद खाने में तकलीफ होती ही होती है, कष्ट होता ही होता है। तो इस हदीस का एक मतलब तो ये है, इस हदीस का दूसरा मतलब ये है कि ये दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है। कैद खाने का मतलब है पाबंदी की जगह, एहतियात के साथ जिंदगी गुजारना है। जैसे जब किसी आदमी को जेल में डाल दिया जाता है, कैद खाने में डाल दिया जाता है, तो जेल में जाने के बाद उसके रहने के लिए जगह बिल्कुल छोटी सी, इससे दाएं नहीं बाएं नहीं, टाइमिंग बिल्कुल फिक्स, इतना टाइम तक तुमको रूम के अंदर रहना है, इतना टाइम तुमको बाहर रहना है। एक मिनट अगर वो लेट करता है उसकी पिटाई शुरू हो जाती है, इतनी देर तक तुमको ये काम करना है, थोड़ा सा अगर इधर उधर किया जेलर आकर कभी डंडा लगाएगा, नहीं तो गाली तो जरूर देगा। ये दुनिया हमारे और आपके लिए कैद खाना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया, इसका मतलब यह है कि इस दुनिया में हम पूरे तौर पर आजाद नहीं है, बल्कि हमारे लिए पाबंदी अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने लगा दिया, ये खाना है ये नहीं खाना है, वहां जाना है वहां नहीं जाना है, उसको देखना है उसको नहीं देखना है, फला काम करना है फला काम नहीं करना है। हमारे और आपके लिए दुनिया में यकीनन पाबंदी है, और जो आदमी पाबंदी के साथ एहतियात के साथ मोहतात होकर इस दुनिया में जिंदगी गुजार देता है, ऐसी बात नहीं कि इसका ये मतलब है कि बिजनेस मत करो, इसका ये मतलब है कि स्कूल कॉलेज में मत जाओ, इसका ये मतलब है कि बाजार मत जाओ, नहीं, स्कूल कॉलेज में भी जाना है, बड़ा से बड़ा बिजनेस भी करना है, खूब से खूब इनकम भी करना है, और खूब से खूब बढ़िया से बढ़िया अपना घर बाड़ी भी बनाना है, लेकिन उसके साथ साथ हर वक्त ये ख्याल रखना है कि ये दुनिया हमारे लिए चंद दिनों की जिंदगी है, ये जिंदगी खत्म हो जाएगी। कितने दिनों से कितने अच्छे तरीके पर और कितने बढ़िया अंदाज में हमारे जनाब अल्हाज अब्दुल कुद्दूस साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिनका जनाजा हमने और आपने 2-3 दिन पहले पढ़ा, कितने अच्छे इंसान थे, आलिम की गैर आलिम की हर एक की कदर, दूर से सलाम करना, सब उनके लिए दुआ करते थे, वो जब मिलते थे हम सब के लिए दुआ करते थे, अचानक चले गए, बीमार थे, बीमार रहने के बाद चले गए। हमको और आपको भी मेरे नौजवान साथियों, खास तौर पे आप लोगों से, हम सबको ये दुनिया
दुनिया छोड़कर जाना है, अल्लाह के वास्ते इस दुनिया को छोड़ने से पहले यानी अपनी मौत और अपनी मरने से पहले अल्लाह के वास्ते आखिरत की तैयारी कर लो। मरने के बाद जो हमारे लिए अल्लाह ने जन्नत में जगह बना कर रखा है उस जगह को यहाँ कंफर्म कर लो। हदीस में आता है कि हर बंदे का एक जगह जन्नत में है और एक जगह जहन्नम में, दोनों जगह अल्लाह ने जगह बना के रख दिया है। जैसे आदमी कहीं सफर करने वाला होता है, एक डेट का एक टिकट बनाया, एक डेट का और एक टिकट बना लिया, बाद में एक को कन्फर्म करता है। इसी तरह से जन्नत में भी हमारा ठिकाना बना हुआ है, जहन्नम में भी हमारा ठिकाना बना हुआ है। अब इख्तियार अल्लाह ने हमको और आपको दे दिया, अच्छा अमल करोगे जन्नत वाला जो ठिकाना है, जन्नत वाली जो सीट है वो कन्फर्म हो जाएगी, और अगर गलत काम करोगे, जुल्म करोगे, दूसरों का हक मार कर खाओगे, नमाजें नहीं पढ़ोगे, बेईमानी करोगे, झूठ बोलोगे या शराब मौत खाओगे और गलत सलत काम करोगे तो जहन्नम का ठिकाना और जहन्नम वाली सीट ये कन्फर्म हो जाएगी। अल्लाह के वास्ते जन्नत में अपनी सीट कन्फर्म कराने वाला अमल कीजिए, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह